मसीह में आप सबकी सलामती हो मेरा नाम आदिल आमिर है मेरा ताल्लुक मसीह घराने से है मैं सर आपकी हमेशा वीडियो सुनता हूं और लाइक भी बहुत करता हूं बहुत आपके सवाल हिंदुओं के मुताबिक दुरुस्त देते हो अच्छे भी लगते हैं लाइक भी देता हूं पर आपने ये चैलेंज किया है कि बाइबल मुकद्दस गलत है मतलब उसमें हेर फेर की गई है मतलब मैं पूछना चाहता हूँ किस नवाब है मतलब बाइबल मुकद्दस गलत होती है आप कहते हैं मतलब आखिरी आपका सेंटेंस मैंने सुना नहीं सर आपने कहा था कि बाइबल मुकद्दस बदल गई है मतलब गलत है मतलब कैसे गलत हुई कैसे गलत आपने मेरी टेप में कसर नहीं देखा आपने मेरी नहीं सर माजरत मेरी मैं अक्सर बात करता हूँ यकसानियत के बारे में सिमिलरिटीज लेकिन कभी कभी मजबूरी में हमें बाकी चीज की बारे में बात करें एक मैं तकरीर किया हूं डिबेट यूएसए में डॉक्टर विलियम कैम्बल के साथ डॉक्टर विलियम कैम्बल उसने किताब लिखी कि कुरान मजीद में 38 38 साइंटिफिक खता है आठ साल तक के कोई मुसलमान आंसर नहीं किया तो मुझे बुलाए थे तो मैं गया था यूएसए यूएसए वो यूएसए पाकिस्तानी जाते मैं जाता हूँ डिबेट करने के लिए आप लोग जाते घूमने के लिए ऐश करने तो मैं गया था यूएसए में शिकागो में और उसका मौजूद था बाइबल एंड कुरान इन द लाइट ऑफ साइंस वो तक देखेंगे अच्छा। बाइबल का ओल्ड टेस्ट बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर वन उसके अंदर शुरू में होता है चैप्टर नंबर वन के अंदर दैट इन द बिगिनिंग वॉज गॉड एंड गॉड क्रिएटेड लाइट ऑन द फर्स्ट डे गॉड क्रिएटेड लाइट यानी ईश्वर ने लाइट को पैदा किया दिन नंबर एक पे और दिन नंबर तीन में पैदा किया सूरज को लाइट किधर से आती आसमान से आसमान से लाइट आती अभी लाइट है ऊपर आसमान में सूरज से आती है सूरज से आती है चांद की भी लाइट सूरज से आती है बराबर तो लाइट दिन नंबर वन और सूरज दिन नंबर तीन सही है गलत सर, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप कहते हैं बदल गई है वही तो बोल रहा हूँ वही तो बोलता हूँ आपके पास जरा भी इल्म होगा अगर लाइट दिन नंबर पे आए तो सूरज भी दिन नंबर पे आना चाहिए ना सूरज आ रहा है दिन नंबर तीन पे खुदा ने सूरज बनाया डे नंबर थ्री पे और लाइट बनाया डे नंबर वन पे साइंटिफिकली गलत है समझे आप फिर लिखा है आपके बाइबल के अंदर कि अल्लाह ने सॉरी खुदा ने ईश्वर ने बनाया दिन नंबर तीन के ऊपर सूरज जिसको बड़ा लाइट वाला है और चांद जो तो छोटी लाइट है उसकी यह भी गलत है चांद की लाइट ही नहीं है आज की साइंस कहती है चांद का लाइट है ही नहीं है चांद की लाइट रिफ्लेक्टेड लाइट है कुरान में लिखा हुआ है सूरज की रोशनी को कहा गया है सिराज दिया बहाज मतलब टॉर्च शाइनिंग ग्लोरी लैम्प और चांद की रोशनी को कहा गया है नूर या मुनीर लाइट और रिफ्लेक्टेड लाइट तो साइंस कहती है कुरान में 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 कोई गलती में, में गलती नहीं साइंस बाइबल है समझ लेक्चर दे सकता हूं मैं दो घंटा तीन घंटा चार घंटा वक्त की किल्लत है दो दो एग्जांपल मिल गए ना आपको समझ में आपको सर मेरे को बिल्कुल भी नहीं समझ आया मैं ये कहना चाह रहा हूं मेरा आपसे ये सवाल है तो मतलब अब कल कोई और उठ के कहे बाइबल मुकदस में इसमें अब भाई बाब सूरज की बात करते हैं ठीक है खुदा ने पहले दिन आसमान और जमीन को बनाया सूरज का बाइबल मुकदस में जिक्र नहीं है कल कोई और आके ये कहे कि पहले दिन खुदा ने ये साहब मैं रेफरेंस दे रहा हूँ आपको कोई बोला कोई बोला क्या बाई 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 आपने बाइबल पढ़ी आपने बाइबल पढ़ी जी पढ़ी नहीं है सुनी मैंने बहुत है पढ़ी नहीं मैं पढ़ा मैं बोल रहा हूँ बात में मानते मतलब आप सही क्या मई से मैं बाइबल पढ़ा हूँ मैं बाइबल का रेफरेंस दे रहा हूं कोई, कोई बोलता है कोई बोलता है क्या हवा में बात कर रहे है क्या बाइबल के तो आपने सुना ही नहीं होगा जेनेसिस जेनेसिस सुना जेनेसिस सुना सुना आप नहीं सुना ना क्रिश्चियन लोग बाइबल पढ़ते किधर नहीं पढ़ते तो कम से कम जिसके पास इल्म है उसकी बात तो मानो आपके बड़े बड़े पादरी से मैं डिबेट किया हूं बराबर के नहीं आपको इल्म ने तो पादरी को तो हराए ना मैंने तो तस्लिम करना चाहे ना आप हाँ के नहीं? हाँ के नहीं? मैंने कभी आपकी डिबेट सुनी नहीं पास्टर के साथ नहीं नहीं डिबेट सुनी तो मेरी गलती आप गूगल करो यूट्यूब यूट्यूब जानते यूट्यूब यूट्यूब जानते देखते उस देखते यूट्यूब पे डॉक्टर जाकिर नाइक टाइप करो और विलियम कैम्बेल डिबेट आ जाएगा साढ़े चार घंटे के सिर्फ सब मिलेंगे उसमें फिर आप लो खोलो हिंदी में पढ़ो उर्दू में पढ़ो इंग्लिश में पढ़ो हवाला चेक करो फिर कल ये नहीं वो मैंने नहीं पढ़ा अब नहीं पढ़े तो बहस नहीं करना जो आदमी पढ़ता है जो आदमी पढ़ा लिखा है बाइबल को पढ़ चुका है आप बाइबल नहीं पढ़े उसके अभ्य करे सही है सही है सही, तो? सही है क्या गलत है सही तो नहीं है पर मैं ये कह रहा हूँ सर कि मतलब चलो आप कह रहे हैं कि गलत है गलत हो मैं नहीं कह रहा हूँ जो भी बाइबल के ऊपर रिसर्च करता है वो कहता है मैं अकेले नहीं कहता हूँ एक्चुअली सर कैसे क्या कोई कल कोई और आकर रिसर्च करेगा बोलेगा ये फिर साबित भी तो करे ना कि ये ऐसे है अब गलत लफ्ज बना के उसको बोले ये ऐसे हो गया फलाना हो गया ऐसे तो बाइबल बैब्र कभी नहीं बाइबल अपनी तारीफ खुद बयान करती है वो खुद अपनी सच्चाई बयान करती आपने है आपने पढ़े क्या बाइबल सर हमारे बड़े बड़े आप, आप मैं मेडिकल डॉक्टर हूँ आप बोलेंगे ऑपरेशन ऐसा करो तो क्या बात मानूंगा मैं आपको एक आदमी आके बोलेगा भाई ये छोड़ो आपकी माँ अगर बीमार होगी हार्ट अटैक होगा कोई आदमी जो डॉक्टर ने आके बोला ऐसा चीरपाड़ा करो आप मानेंगे मानेंगे क्या आप क्या देखेंगे डिग्री देखेंगे ना बराबर नहीं आपकी माँ अगर बीमार होगी कल हार्ट अटैक है कोई रस्ते पे आदमी आके बोलेगा मैं चीरपाड़ा करूंगा आप देंगे उसको हाँ क्या आप क्या देखेंगे पहले तहकी करेंगे डॉक्टर है क्या ना नहीं मैं मेडिसिन नहीं पढ़ा आके भेस करेंगे तो आप क्या करेंगे दो चाटा मारेंगे ना उसको भाई मेरी माँ को हाथ मत मतला बराबर की नहीं। तो आप वैसे हो आदमी की तरह मैं पढ़ रहा हूं मैं रेफरेंस दे रहा हूं आपने बोले नहीं पढ़े फिर भी बहस कर रहे इतने बड़े मजमे के सामने इतने बड़े मजमे के सामने आप सवाल कर रहे मैं हवाला दे रहा हूं चैप्टर नंबर जैन सेन चैप्टर नंबर वन जैन नंबर चैप्टर नंबर नंबर फोर आप बोले आपने नहीं पढ़े सर आप ये मुझे उर्दू में बता दें उर्दू में तो बता रहा हूँ मैं उनसे बात ये, दोखो। ये दोखो भाई आप बता दे किस में लिखा है अंजील में लिखा है पुराने में लिखा है ना बाइबल में कितने किताब है बाइबल में कितने किताब है मैंने कभी इतना पढ़ा नहीं हूँ तो जो पढ़े उसकी बात तो मानो ना यार नहीं पढ़े और बहस कर रहे आप स्कूल में जाना चाहते टीचर से बहस कर रहे नहीं पढ़े तो मेरी अभी मैं बोलूंगा तो आप बोलेगा आप सोचे क्या पता बाइबल में छसठ बुक है कितने छसठ छिक सेवेंटी थ्री सत्तर और तीन कितना तिहत्तर हाँ घूम रहे आपके फिर आपको पता था कि बाइबल में तिहत्तर बुक है पता था कि नहीं पता था नहीं सुना नहीं है कभी तो फिक रहा हो क्या आपने सुनो तो गलती मेरी क्या गलती आपकी आप जाके आपने पादरी आप एक खुदा में मानते जी ईसा को खुदा मानते जी क्या सबूत है कहा निकेलाई बाइबल इधर बाइबल में लिखा है कि ईसा सलाम खुदा है आप अगर एक जगह मुझे बताएंगे न ईसा सलाम ने खुद कहा है कि मैं खुदा हूं बाइबल के अंदर इन अन्योकली मैं इस कबूल करने को तैयार हूं आज किसी ने आपको बेवकूफ बनाया सर बाइबल में बहुत ने किसी ने आपको बेवकूफ बनाया है क्या बने क्या बने चले, चले माजरत सर मैं आपके व्हाट्सएप में आपको आयते सेंड कर दूंगा आप पढ़ना फुर्सत से सर ठीक माजरत अभी अभी क्या याद नहीं आपको एक्चुअली सर अभी मेरे को याद नहीं है मैं इसलिए गलत पेश नहीं करना चाहता आएगा कर क्या पता आपको देख के तो मुझे देंगे ही नहीं बोलेंगे बेवकूफ़ सवाल है बीस हजार में से अच्छे सवाल सुन चुन के मुझे सौ देते वो सौ में से मैं बीस चुनता हूँ क्या मुमकिन कि आपका मुझे मिलेगा बराबर सर मैं कुछ ऐसी चीज लगा दूंगा निशानी जो आपको शायद पता लग जाए बोल दूंगा मैं कैसी निशानी आप अपना पर्सनल नंबर दे रहे मैं उन पर भेज दूंगा अगर आपको जाओ लगता है तो मैं बेवकूफ हूँ आप मुझे बेवकूफ लगते यहाँ आप इतना वक्त जाया कर इतने लोग आ रहे इतने लोग आ रहे और आप बोलते कि ईसा खुदाए बाइबिल में लिखा है वो आपके पादरी लोग जो मुझसे डिबेट करते हो साबित नहीं कर सकते आप साबित करने वाले आपने तो बाइबिल पढ़ा ही नहीं सर कितने कितने इतने स्कॉलरों से मुनाजरा हुआ उन लोगों ने बयान किया और बड़े स्कॉलरों ने तकसीम भी कबूल भी किया इस बात को मैंने बहुत से स्कॉलरों को शिकस्त दे दी एक भी स्कॉलर जिसके पास मैार मेरे सामने तो आए अगर मर्द के बच्चे दो तो... ठीक है सर आपके पाकिस्तान में कोई अगर ईसाई स्कॉलर है तो बीस हजार अपनी तकरीह के लिए लेके आ सकता है मैं उसे रिपीट करने को तैयार हूँ पाकिस्तान में यहां कर दूंगा बराबर की नहीं मार जाने की जरूरत ही नहीं ठीक है सर ठीक है खुदाफि खुदाफि Assalamu alaikum, uh, my name is Zuba and my profession is i an architect. Uh, Dr. Zakir Naik, first of all, I would like to thank you for uh, making me and many others uh, a great Muslim, not just by, uh, as in, not a born Muslim only, but a logical Muslim, Alhamdulillah. Okay, so my question is, what is the part of tra transgenders in inheritance? एंड वाई नो वन डिस्कस अबाउट दिस ड्यू टू विच नो वन दो देर थैंक यू मेन ने सवाल किया है कि वो काफ़ी मुतासर हुई और काफ़ी इस्लाम के बारे में जानकारी हासिल हुई मेरी वीडियो का सब देखने के बाद उनका सवाल है कि ट्रांसजेंडर के बारे में कोई जिक्र नहीं क्यों नहीं करता और ट्रांसजेंडर में जो इनहेरिटेंस है विरासत में उनका हिस्सा क्या है पहले आपको मतलब पता ट्रांसजेंडर किसे कहते हैं ट्रांसजेंडर उसे कहते हैं जो अपने जेंडर को तब्दील करता है ट्रांसजेंडर वो शख्स है वो इंसान है जो अपने को तब्दील करता है लड़का लड़की में बन जाता है या लड़की लड़का में बन जाता है ये इस्लाम में हराम है आई टू जो बेसिकली द मिडिल जेंडर मिडिल सेक्स के बारे में yes. ये कह रहे हैं मिडिल सेक्स वही मैं कह रहा हूँ कि आप वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं मेडिकल डॉक्टर हूं आप एल जी बी टी लेन गे बाईसेक्शुअल ट्रांसजेंडर इंसान जब पैदा होता है आमतौर पे दो टाइप के सेक्स होते हैं मेल या फीमेल उसका जिन्स मर्द या औरत होता है मेल या फीमेल आमतौर पर लेकिन ट्रांसजेंडर मतलब एक इंसान बच्चा रहता है उसको लड़की बनने का शौक आता है बड़ा बन के लड़की में तब्दील हो जाता है यह इस्लाम में हराम है लड़का है लड़की बनना चाहता है लड़की है लड़का बनना चाहता है और कुछ टाइम आपको मालूम नहीं पड़ता जिन्स क्या है इसके अंदर से भी अक्सर अक्सर इट इज डन पर्पसफुली लाइक जिन्स को तबाह करते हैं सेक्स के एजेंडर को तबाह करते हो ये भी खुद करना हराम है हम जो कहते हैं उर्दू में छक्का बराबर आपके पाकिस्तान में क्या कहते हैं पता नहीं तो ख्वाजा सरा छक्का ना क्रिकेट का छक्का नहीं। जी आपने कुछ कहा ख्वाजा सरा भी एक लफ्ज है जो हम यूज करते हैं उनके लिए छक्का भी बहुत से लोग कहते हैं बटाई हाँ पिछले में बोलता ना उर्दू में आप लोग तो कोई लफ्ज इस्तेमाल किया जो हाई फंडा हो मैं नहीं जानता हूँ मैं उर्दू मेरी कमजोर है मैं लेकिन मेडिकल डॉक्टर मेडिकल टर्मनोलॉजी बोलूंग तो फट से समझ जाऊँगा लेकिन हिंदी में जो कहते हैं वो छक्का तो हाँ बोल लेकिन क्रिकेट का छक्का नहीं है और ये अक्सर जो होते हैं दे आर मैनिपुलेटेड उनमें जिम्स तब्दीली की जाती है देर नॉट बॉन दैट वे आप समझ रहे ये किया जाता है नॉट बॉर्न कुछ शख्स ऐसे हैं जिसके अंदर बर्थ के अंदर प्रॉब्लम है मैं जानता हूं मैं मेडिकल डॉक्टर लेकिन उस बर्थ के अंदर भी टेस्ट करने से पता जाता है कि उसका डोमिनेंट सेक्स क्या है डोमिनेंट सेक्स मतलब असल में सेक्स क्या है कभी कभी बच्चे ऐसे पैदा होते हैं जिसमें जींस जानना मुश्किल है लेकिन टेस्ट करके हमें पता चल सकता है उसका डोमिनेंट सेक्स क्या है डोमिनेंट मतलब क्स क्या है तो इस्लाम में जहाँ विरासत है मुझे पता है विरासत मेन मकसद नहीं खाली फेंकने के लिए फेंक दिए लेकिन जवाब दूंगा मैं वो तो फेंकने के लिए गेंद फेंक दिया सिक्सर मारने पड़ेगा ना क्योंकि आपको ट्रांसजेंडर का मतलब पता नहीं चक्के का मतलब मैं जवाब दूंगा इनशाला अल्लाह ने मुझे अलहदुल्ला हमत दी है उतना तो अगर डोमिनेंट जो सेक्स है विरासत के अंदर लड़के को मिलता है लड़की का डबल हिस्सा वालदेन को देने के बाद ना नंबर चार आयत नंबर ग्यारह बारह विरासत के बारे में कई जगह लिखा है लेकिन मेन जो कुरान की आयत है सोरे नंबर चार आयत नंबर ग्यारह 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 में लिखा है कि आपके बेटे को बेटियों से डबल मिलेगा सिर्फ बेटियां हैं दो से ज्यादा तो दो तैया मिलेगा सिर्फ एक है तो आधा मिलेगा और फिर कंटिन्यू होता है कि आपके वालदेन को वालदेन को मिलेगा वन सिक्स एक छठा हिस्सा अगर आपके बच्चे हैं, बच्चे नहीं है तो मां को मिलेगा डबल उसकी नेक्स्ट आयत में आयत नंबर बारह आपके बीवियों को मिलेगा वन एथ अगर आपके बच्चे हैं, बच्चे नहीं तो वन फोर्थ मिलेगा आपको मिलेगा आधा अगर बच्चे नहीं है एक चौथा मिलेंगे अगर बच्चे है ये मोटे मोटे हिस्से है आपका जो मेन है लड़के को मिल, बेटे को मिलता है बेटियों से डबल माँ बाप को देने के बाद तो अगर वो छक्का है उसका डोमिनेंट सेक्स मेल है तो उसको लड़कियों से डबल मिलेगा अगर डोमिनेंट सेक्स फीमेल है तो उनको मेल का आधा मिलेगा आपका जवाब हो गया अगेन yes, no discuss... अभी आपका सवाल खत्म हो गया ना अब दूसरे सवाल की लाइन के पीछे जाओ। ओके थैंक यू ये मोस्ट वेलकम